आदाब। मैं नदीम अकरम, पल पल न्यूज के न्यूज रूम में आप सभी का स्वागत है। 16 अगस्त को जैसे ही अटल बिहारी वाजपेयी जी के निधन की खबर हम लोगों के सामने आई, तो उस दिन से ही अटल बिहारी वाजपेयी जी को महान बनाने में हमारी गोदी मीडिया पूरी तरीके से उतारू हो गई और इतना बढ़ चढ़ करके भारतीय जनता पार्टी के तारीफों के पुल बांधने में लग गई कि अटल जी ना होते तो भारत ना होता। कुछ इसी तरीके के स्लोगन के साथ उन लोगों ने अपना गुणगान करना शुरू किया और उसके बाद उन पहलुओं का, उन खबरों का पूरी तरीके से गला घोट दिया गया जो वाकई में खबर दिखाने वाली थी। जी हाँ, बात कर रहा हूं मैं केरल की। केरल में जिस तरीके से बाढ़ ने तबाही मचाई है, उसे लेकर के 350 से ज्यादा जिंदगियां मौत की आगोश में सो गई हैं और पूरा केरल में 14 स्टेट आते हैं, जिसमें 12 स्टेट पूरी तरीके से डूब चुके हैं और हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बाढ़ इलाकों का दौरा करने हेलीकॉप्टर से जाते हैं और वहां पर तबाही का मंजर देखने के बाद ऐलान करते हैं कि मैं 100 करोड़ रुपए जो हैं केरल को दूंगा। और उसके बाद सोशल मीडिया पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी की मुखालफत करना शुरू हो जाती है और हर तरफ भारतीय जनता पार्टी से सवाल किया जाने लगता है कि जो मूर्ति पर करोड़ों रुपए खर्च कर देती है, वो केरल में जिस तरीके का मंजर आया है, उधर सिर्फ 100 करोड़ दे करके किस पर एहसान कर रहे हैं। तब जाकर के भारतीय जनता पार्टी ने 500 करोड़ का ऐलान देने का वादा किया और उसके बाद फिर गोदी मीडिया लग गई भारतीय जनता पार्टी की तारीफ करने में। पर उन लोगों के बारे में भारतीय जनता पार्टी गोदी मीडिया नहीं बता रही है जो बढ़ चढ़ करके केरल की मदद के लिए आगे आ रहे हैं, जिनसे इन्हें टीआरपी मिलती है, जिनके नाम पर ये दिन रात डिबेट चलाते रहते हैं। उनके बारे में बताना जरूरी नहीं समझ रहा, क्योंकि वो सिर्फ उनके नाम पर कितनी नफरत फैलाई जाती है यही दिखा सकते हैं। मैं बात कर रहा हूं हैदराबाद के सांसद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की, जिन्होंने केरल बाढ़ पीड़ितों के लिए आगे आकर मदद की है और इसके बारे में ना तो गोदी मीडिया बताना बिल्कुल भी लाजमी नहीं समझ रहा है। आपको बता दें कि केरल बाढ़ पीड़ितों के लिए बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने 16 लाख रुपए की मदद भेजी है और 10 लाख रुपए की दवाइयां ओवैसी चैरिटेबल ट्रस्ट से केरल के लिए भेज दी है। तो ये इंसानियत की मिसाल बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कायम की है, जिसको दुनिया को बताना बहुत जरूरी है, क्योंकि सिर्फ बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की बुराई करना ये गोदी मीडिया जानता है, उनकी अच्छाइयों को बताने में ये बिल्कुल परहेज करता हुआ नजर आता है। तो ऐसी ही बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी से जुड़ी तमाम खबरें लेकर के मैं आपके सामने हाजिर होता रहूंगा। आपको ये खबर कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आकर के अपनी राय दीजिए। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए। अगर ये वीडियो आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।